आपका भरा सीधी छाल मार के पहुंच चुका है खाई क्रू पे लाजमा फ्रेंड कॉल। और आज ताजमहल से खाई क्रू आते हुए हम अपने साथ अपनी K24 2000 का बिली शिफ्टर और रेडिएटर का कुंडा साल लेके आए हैं। इस डब्बे के अंदर हमारा TSX वाला बिली शिफ्टर है, क्योंकि हमारी गाड़ी को अकॉर्ड यूरो आर में आने वाले K20 टाइप आर का गेयर लगा हुआ है। ये शिफ्टर बाकी शिफ्टर्स की निस्बत थोड़ा सस्ता होता है, क्योंकि इसके साथ सामान काम आता है। शिफ्टर के नीचे लगने वाली जो बेस प्लेट होती है वो आपको लैदा से खरीदनी पड़ती है, जो इस डब्बे के अंदर मौजूद है। और इस शिफ्टर के साथ आपको शिफ्टर केबल्स नहीं मिलती, वो आपको लैदा खरीदनी पड़ती हैं। लेकिन इस शिफ्टर का फायदा ये है कि शिफ्टर के साथ आप स्टॉक OEM शिफ्टर केबल्स भी चला सकते हैं और लगाने को आफ्टर मार्केट वाली भी लगा सकते हैं। अब जो RSX वाला बिल शिफ्टर होता है जो हमने कालिया साहब में लगाया हुआ है, उसके साथ आपको कंप्लीट पैकेज मिलता है। RSX वाले शिफ्टर के साथ आपको शिफ्टर केबल्स भी मिलती हैं, फायरवॉल की मोरी बंद करने के लिए ब्रैकेट भी मिलता है, साथ में आपको बेस प्लेट भी मिलती है और गियर के ऊपर लगने वाला ब्रैकेट भी। लेकिन RSX वाला शिफ्टर TSX वाले की निस्बत थोड़ा महंगा होता है, तो ये बात आपने हमेशा याद रखनी है। शिफ्टर हमेशा वही खरीदें जो आपके गियर को फिट हो, वरना आपके पैसे जाया होंगे। हमने खान क्रू आते साथ ही अपनी K24 2000 को लाल रंग का JDM कुंडा फिट कर दी है जेन्योन रबर के साथ, और हमारे टुमाई के एल्यूमिनियम रेडिएटर के साथ ये कुंडा काफी सोना लग रहा है। JDM कुंडा फिट करने के साथ साथ इस वक्त हमारे उस्ताद इलेक्ट्रिशियन गाड़ी की वायरिंग शेयरिंग कर रहे हैं। गाड़ी की वायरिंग हमने करनी है फुल टकाटक स्टाइल जाली वाले बुरके के साथ। ये चेक करो उस्ताद जी, फुल गोरा स्टाइल जाली वाला बुरका फॉर यू, और जाली वाले बुरके के साथ साथ हीट स्लीव में भी। हमारे K24 इंजन के साथ जितनी भी वायरिंग शेयरिंग आई थी उसको हम फुल फ्रेश कर रहे हैं। ये आप लोग देख सकते हैं सिंगल पीस लंबी वायरिंग है, बीच में किसी किस्म का कोई टोटा छोटा नहीं है। वायरिंग की तमाम ग्रिप्स हमने ब्रांड न्यू लगाई हैं 10x10 कंडीशन के बीच। ग्रिप की कंडीशन चेक करें आप लोग, देख के ऐसे लगता है जैसे अभी ब्रांड न्यू इंजन से उतर के आई हो। इंजन की कंप्लीट वायरिंग होगी फुल टकाटक स्टाइल। इंशाल्लाह गाड़ी का बोनट खोलने के बाद आपको इंजन बे के अंदर कोई ताशार नजर नहीं आएगी। इंजेक्टर्स की जो तारें हैं वो हम मैनिफोल्ड के नीचे की साइड से लेके आएंगे फुल कमांडो स्टाइल। TP सेंसर की तार भी मैनिफोल्ड के नीचे छुप जाएगी। ये कॉइलों की जितनी भी वायरिंग शेयरिंग अभी नजर आ रही है इसके ऊपर टापे का कवर आ जाएगा। कैम सेंसर की दोनों तारें हमारे इंजन के साथ फुल चुमिया करते हुए नीचे की साइड पर गायब हो जाएंगी, और हमारे इंजन की जितनी भी इंजन वायरिंग होगी वो सारी की सारी इस मोरी के जरिए गाड़ी के अंदर एंट्री मार देगी। इंजन वायरिंग के साथ साथ हमारी गाड़ी की जो बॉडी वायरिंग है वो भी हम फुल टकाटक स्टाइल कर रहे हैं। गाड़ी की हेडलाइट्स, फॉग लाइट्स और पार्किंग लाइट्स की वायरिंग इंजन बे के अंदर की साइड से जाने की जगह फेंडर के अंदर वाली साइड से आएंगी। उसके बाद गाड़ी की जो बैटरी है वो हम इंजन बे से गैप करके गाड़ी के अंदर ले जाएंगे। इंजन बे के अंदर जितने भी फ्यूज बॉक्स थे वो सारे के सारे हमने गैप से कर देने हैं और उनको डैशबोर्ड के पीछे वाली साइड पे ले जाना है, क्योंकि हमारी गाड़ी का जो इंजन बे था वो भी हमने सारा शेप करवा दिया था। जितनी भी फालतू मोरियां शोरियां थी हमने सारी की सारी बंद करवा दी थी। गाड़ी की इंजन वायरिंग भी फुल टकटक स्टाइल होगी और साथ ही साथ गाड़ी की बॉडी वायरिंग भी। गाड़ी का बोनट खोलने पे आपको अंदर की साइड पे पूरे 5 मरले का प्लॉट नजर आएगा अंडरग्राउंड वायरिंग के साथ। हमारे K24 की 70% इंजन वायरिंग मुकम्मल हो चुकी है, पीछे 30% रह गई है, वो भी इंशाल्लाह एक दिन के अंदर हो जाएगी। यहाँ पे प्यारे वसी भाई ईद स्पेशल लेनो वाली छपड़ी शर्ट पहन के फिरे। प्यारे भाई आपको शर्म नहीं आती? यार मैं भी 3 दिन से देख रहा हूँ इंस्टाग्राम पे हर बंदे ने वही शर्ट पहनी है और लोग हर बंदे को गालियाँ निकाल रहे हैं, लेकिन मैंने ना थोड़ी सी वर्किंग की है। वो जो लाइनें हैं ना वो इस तरह है, इसकी जो लाइनें ये इस तरह, और ये मेरे पास शर्ट तकरीबन कोई 4 साल से है। अब सच बता दे, रमजान अभी गुजरा है, झूठ नहीं बोलते ऐसे, बता दे। सच ये है कि मैंने ईद पे वो शर्ट ली थी, हाँ जी, लेकिन मैंने पहनी नहीं। जब मैंने इंस्टाग्राम की रीलें देखी मैंने कहा अगर मैं पहन के निकल गया बाहर तो या किसी ने मुझे गोली मार देनी है या मुझे जेल में बंद कर देना। यहाँ पे प्यारे आसिम भाई आज हमारे लिए एक तोहफा लेके आए हैं। प्यारे भाई बताएं जी क्या चीज है? यार ये ना बड़े अरसे से मेरे घर पड़ा था, मेरे दादाबू के दादाबू ने संभाला था। मैंने कहा आज इसको निकालें। उनको जेज में मिला था? हाँ, उनको बचपन में ना किसी जगह से एवं मिल गया था, उन्होंने संभाल के रखा था। सिर्फ मेरे लिए लिख के गए थे कि ये मेरा पड़पोता आएगा, ये वो खोलेगा। तो परपोता, वाह। परपोता जी जरा खोलें इसको, इसके अंदर है क्या ये तो दिखाएं जरा। कौन कौन सी जात का सामान है इसके अंदर? सबसे पहले ये ब्लू रंग का क्या है भाई? कौन सी सीट बेल्टें हैं? ब्राइड की जैनवन वाली हैं, इसको कर दे साइड पे। हाँ जी भाई, चाहिए आपको? नहीं, ब्लू वाली नहीं चाहिए। कौन से रंग की चाहिए? रेड। उसके बाद ये मेरे ख्याल में टकाटा वाली हैं, इसको भी कर दे साइड पे। ये क्या चीज़ है भाई? हाइड्रोलिक ब्रेक तेरी गाड़ी में लग रहा है? ये शराड में लगानी है। शराब में लगानी है, ड्रिफ्टिंग करनी है। पूरी गेम होगी। गेम ड्रिफ्ट मार के नाले में जाना तूने? नाला बंद करा दिया हमने। चल साइड पे कर दे इसको। उसके बाद ये आ गया आपका, बताइए क्या चीज होती है? यार बता दे आज। मुझे आज बता के नहीं गए, मैंने उनको कहा भी था मुझे बता के जा, कम से कम लिख के चले जाता है कि क्या क्या सामान है। मैं भी जिंदगी में पहली दफा ये चीजें देख रहा हूँ। ये ऑयल अडॉप्टर मेरे भाई, इसके आगे ऑयल फिल्टर लगता है, बीच में ये लगता है और इंजन आता है। इसलिए उन्होंने मुझे कहा था कि ये जब भी कोई चीज खोलो हाजी को पास बिठाना। मतलब कि मैं इसका परनाना हूँ। परनाना क्या परदादा क्या होता है? परदादा। हाँ परदादा। उसके बाद ये बता दिए क्या है? हाँ, ये चीज ना कोई पानी से रिलेटेड लग रही है। वाह। वाटर टेम्परेचर की कोई चीज है मेरे। हाँ ऊपर लिखा होना, ये देखना लिखा हुआ ऊपर
वाटर अडॉप्टर है जो आपके रेडिएटर के होज में जाके फिट होता है। ठीक है जी। उसके बाद ये कौन सी गाड़ी का कैम गियर बता दे यार इसी तरह बता। नहीं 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 कैम गेयर लगता अच्छा चल ठीक है, हाँ बता दे। G63 का है कोई। अब मुझे ये बता दे कौन सा इंजन होता है, कौन सी गाड़ी के अंदर आता है। ये अभी इतनी नॉलेज नहीं आई हाँ जी पहले पूछ कैम गेयर लगता है कौन सी साइड पे? बता, ये लगता कहाँ पे है? यार। ये इंजन भी लगता है लेवल जिस साइड में उसकी पुलियां चलती हैं। ईवो का इंजन होता है, खोते कहेंगे साइड पे कर इसको। इसका इंजन होता है। ईवो का होता है, ईवो का साइड पे कर। आप जरा ये तो फिर ये बता दे, ये तो बता दिए क्या है। हाँ ये तो मुझे आराम से पता है, ये तो एयर फिल्टर के हैं। एयर फिल्टर की हैं। गुड, ठीक है, चल ठीक है, ये सही बता दिया तूने। ये बताइए क्या चीज़ है। हाँ ये यार फ्यूल उसका ऑयल टेम्परेचर की गेज है मेरे ख्याल से। अच्छा जी, ये गेज है। ये देख, ये गेज है। मुझे पढ़ लेने से क्या है ये। मजे की बात लगी है। पेपर भी किसी और का है। हाँ। लिखा ही नहीं है उसके ऊपर। चलो, लेवल वो भी है ये। लेवल देख लो, ये भी है हमारे। लेवल। उसके बाद ये बता दिए कहाँ पे इस्तेमाल होते हैं। यार ये भी इसी के साथ ही कहीं पे लगता है इस्तेमाल। चल ठीक है, ये तूने सही बता दिया। उसके बाद ये बता दिए क्या है। ये क्या चीज़ है? ब्रेक लाइन का पाइप। ब्रेक लाइन का पाइप है। लेवल ऑयल फील्ड लाइन है, खोते कहेंगे ऑयल फील्ड लाइन है। चलो वही समझ गया ना। हाँ तुझे सही समझ आ सही गया ना। ये बता दे। पहला ये तो तेल ही है ना। ये बताइए क्या चीज़ है। ये तो हीट रैप है। चल शुक्र है कोई चीज़ सही तूने बता दिया। उसके बाद अगली चीज़ क्या है, ये बता दे कौन सी गाड़ी का माउंट है। बात किया कि एयर इनटेक पे लगना है। लेवल ये पैदाशी जैल है, इसके परनाने को पता था ये जैल पैदा होगा। इसीलिए डब्बा छोड़ दिया। ये बताए कौन सी गाड़ी का है। हाजी से पूछना है यार। ये मेरे ख्याल इक्के का माउंट है। चल ठीक है, करते साइड पे 95 का है वैसे। कैम गेयर है। अब बता ये कौन सी गाड़ी के हैं। यार ये मेरे ख्याल से ना, जहाँ तक मेरा आइडिया है, क्योंकि बी सीरीज के किसी इंजन के हैं, क्योंकि ऊपर लिखा हुआ है बी ब्लॉक्स। और बी ब्लॉक से खोते कंपनी का नाम है ये। HKS एच के अब कहते हैं HKS कंपनी का होता है। HKS और ये दोनों अवेलेबल है। ठीक है, बाकी पता नहीं है किसके हैं। अब मुझे ये बता, बी सीरीज के अंदर सिंगल कैम होती है, ड्यूल कैम होती है? बी सीरीज के अंदर ड्यूल कैम होता तो दूसरा कहाँ पे है? है। यार ये तो बेसिकली उसका है ना, इवोक है। ठीक तो है। इसको हम अच्छा ये ईवो का है। और रंग की ओए ईवो नीचे है, खोते कहीं के। यार ये देखना, ये दोनों HKS के हैं, और तो फिर ये एक ऐसा हो सकता है ना कि एक ही गाड़ी के हो भी सकता है ना। अच्छा हम कलर से मैच कर रहे हैं। क्या बात है तेरी, क्या बात है। ये पैदाशी जैल है। ये आ गया मेरे ख्याल में बी के साथ ये वाला होगा, पेयर बन जाएगा पूरा। उसके बाद आगे देखें और क्या क्या चीजें। ये एक और आ गया, वो आपका हीट रैप। ये आपका HKS का आफ्टर मार्केट ऑयल फिल्टर आ गया। उसके बाद ये गेजेस है वादू सारी। ये कौन सी गेज है भाई? ऑयल टेम्परेचर की। ये हमें नहीं चाहिए, साइड पे कर दे भाई। ये बता दे ये क्या चीज है। अच्छा जी, सबसे ये आसान चीज़ जी है। टर्बो की टाइमिंग की कोई किट है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। चल सही बता दी तूने, शुक्र है कोई चीज सही बताई है तूने। शुक्र है, बता। उसके बाद ये बता दिए क्या चीज है। हाँ ये है जी, इसका अल्लाह आपका भला करे, फ्यूल के लिए तो क्या कहते हैं। फौजी फाउंडेशन, नहीं फौजी फाउंडेशन ही, ये इसको कहते हैं। फ्यूज बॉक्स, और नहीं यार, सिलेंसर के बेरिंग, बैटरी की कैमे। ओए FPR है, साइड पे हो जा। यस। जब मैं कहीं बकवास ही करी। ये मेरे ख्याल में 3 है। उसके बाद ये एक और ऑयल फिल्टर आ गया, ये भी साइड पे कर दे भाई मेरे। ये सारी FPR की फिटिंग शीटिंग है। और ये आपका फिर से आ गया ऑयल अडॉप्टर। ठीक है, इसको कर दे साइड पे। ये चीज लग रही है काम की, वेरी नाइस। कह रहे भाई ये आपके इंजन के साथ काफी सोनी लगेगी। ये बी के लग रहे हैं। बी के लग रहे हैं। उसके अलावा एक और चीज नहीं देखी आपने? पिछले वाले कैम गेयर कौन से थे? बी ब्लॉक्स के। बी ब्लॉक ये कौन से हैं? स्कंक 2 के। हमारी तो जेनियन। थ्रोटल बॉडी भी स्कंक टू की। हाँ जी, प्यारे लगेंगे। ये कैप कर ले, ये में रख। उसके बाद और क्या चीजें हैं? ये फिर से वाटर अडॉप्टर आ गया, इसको कर दे साइड पे। ये आ गया आपके पैडल के ऊपर वाला, ये हमारे काम का नहीं है। ऑयल टेम्परेचर सेंसर का और दूसरे प्रेशर का आ गया, इसको भी कर दे साइड पे, हमारे काम का नहीं है। ये आपका जैन आ गया, जैन भी हमारे काम का नहीं है। ये माउंट आ गया, ये भी हमारे काम का नहीं है। ये क्या डेफी की गेज है, ये नहीं पता किस चीज़ की है, इसको भी साइड पे करते हैं। ये कौन सी करती है? ये भी डिजिटल है, हमें नहीं पता, साइड पे हो। ये कौन सी है? फ्यूल प्रेशर की है, ये भी हमारे काम की नहीं है। हमारे FPR के ऊपर वैसे ही लिखा हुआ आता है। बस यही चीज़ें हैं। ये बता दिए क्या चीज़ है। और यार ये उसी का ही हिस्सा है, टर्बो का जो होता है ना। क्या होता है? टर्बो अच्छा टाइमर। ठीक है, शुक्र है बता दिए सही। ये एक और कैम गेयर है। ओए जोड़ी पूरी होगी ब्लू की। हाँ ये देखा ना, मैं इतनी देर से यही कह रहा था कि कुछ चीज मिस है। ये देखना, ये वाले दोनों एक जैसे हैं। हाँ। और अब ये वाले दोनों एक जैसे। ये चीज तेरा सेट पूरा करा दिया हमने। सेट पूरे हो गए मेरे। लेकिन दुख की एक ही बात है, क्या? मेरे काम की कोई चीज़ नहीं निकली अभी तक। यार कोई बात नहीं, अभी ढूंढ, मिस्ट्री बॉक्स है, कुछ भी निकल सकता है। और क्या ढूंढना है? इसके अंदर नीचे फर्श आ गया है। बेटा इन फर्श तक जा, वहाँ पे भी कुछ ना कुछ मिलेगा। ये किस इंजन का है? ये मेरे ख्याल में क्रैंक सेंसर है किसी इंजन का। आई डोंट नो व्हाट इज दिस। अपने काम की कोई चीज़ नहीं पाई, तेरे काम की चीज़ मिल गई है ना। हाँ।
चल गायब हो जा। प्यारे आसिम भाई के अब्बू के अब्बू के अब्बू के भी अब्बू जो थे, जिनका नाम शेख साहब था और वो मेड इन चाइना था, उनके डब्बे के अंदर से हमने प्यारे वसी भाई की टूटो रैली के लिए वादू सामान बाहर निकाल लिया। प्यारे भाई बताएं जी, आपने क्या क्या चीजें खरीदी हैं? यार सबसे पहले हमने लिया एक हीट ट्रैप जो कि हमने लगाना अपने हेडर्स के ऊपर, क्योंकि वो अभी बड़े बुरे बुरे लग रहे हैं, जब ये लगाएंगे तो एलवीएल हो जाएंगे। ओके, उसके बाद बताएं। हमने लिया ऑयल फीड लाइन, क्योंकि ये हमें बाद में जरूरत पड़ सकती है, अगर हमारी लीक हो जाए तो हम ये वाली लगा सकते हैं। ओके, उसके बाद हमने लिए कैम गेयर्स, जो कि हमारी गाड़ी को बहुत ज़रूरत है इनकी। ये इसके साथ लगे हुए आए होंगे, लेकिन जिसने इंजन भेजा है उसने वो उतार लिए थे, तो अब हम ये वाले लगाएंगे। और उसके बाद हमने लिया भाईजान इसके लिए प्रॉपर एक कंप्लीट हार्नेस। वाओ, 1 2 3 4 5 ओरिजिनल ब्राइड वाली। हाँ जी, और ये हम लगाएंगे सिर्फ अपनी सीट पे, क्योंकि हमें अपनी ज़िंदगी के साथ प्यार है, दूसरों की ज़िंदगी के साथ कोई प्यार नहीं। लाल जी माय फ्रेंड, हुन ते ईद भी आ गई है, मेरा यार भी आ गया है। गड्डी हमने कब स्टार्ट करनी है प्यारे भाई? यार आ गया, भट्ट साहब वापस आ गया ना ईद से। भट्ट साहब से मेरी बात हो गई है। ठीक है, वो कहते हैं भाई कल इसका इंजन निकालें बाहर। ओके, इसके मैं तुम्हें फ्रेम सेट करके देता हूँ। ठीक है। फ्रेम सेट करने हमने यहाँ से प्रॉपर अपनी फिटिंग बना के ना इसकी, यहाँ से इसकी तकरीबन इंच छोड़ के 1.5 इंच, ठीक है। यहाँ से हमने इसको शेप देनी है। ओके, और इस तरह की हमने इसको शेप देनी है सिर्फ पुली के लिए। ठीक है। बाकी इसकी ये वाली ब्रैकेट हमने उतार देनी है, बना के ना चादर की ब्रैकेट, उस पर हमने माउंट बनाना है। और दूसरा अंदर से ये वाला फ्रेम हमने काटा हुआ है। हाँ, यहाँ से काटा हुआ था डबल करने के लिए। अब ये तूने पूछा नहीं काटा क्यों? क्यों काटा था भाई? ये हमने यहाँ तक काटना है पूरा, ठीक है। इसको रेनफोर्स करना है। दूसरा जो इसके अंदर हमने जो माउंट ब्रैकेट बनाने हैं ना, ठीक है। इसके अंदर नट वेल्डिंग करनी है, नट वेल्डिंग है ना, हाँ जी। ये तो हमने उतार देना है, वो हमने नया लगाना है। नया लगाने के बाद इसको हम कंप्लीट करेंगे, फिर इसके इंजन के बनेंगे ब्रैकेट। ठीक है। कल हम इसको देंगे भट्ट साहब को। भट्ट साहब को हमने कहना है कि भट्ट साहब इसके हमने फ्रेम सेट कर दो, इंजन लूज इतना हो कि ये देख रहे हैं बीच में उंगली, हाँ जी, इतना फ्रेम के अंदर ये बिल्कुल साथ जुड़ा हुआ है ना, हाँ जी, इतना गैप हो कि इधर भी उंगली आए और साइड पे भी उंगली है पूरी, इधर भी ऐसे उंगली आए, ताकि हमारा तकरीबन इंची इंजन फ्री हो जाए। ठीक है। उस तरह भी इजी हो, इस तरह भी इजी हो। इंजन जब बिल्कुल इजी हो जाएगा बीच में, फिर हम इसका माउंट और ब्रैकेट सेट करेंगे है स्पोर्ट वाले। और लाल जी मैं फ्रंट वैसे अभी के लिए से इंटेक मैंने फोटो फ्रंट पट्टी पे जाके वाजर उसका क्या हिसाब किताब है? नहीं, इसको हम एक काम करेंगे, अभी तो इंजन बहुत ऊपर है। हाँ जी, इंजन थोड़ा सा नीचे भी जाएगा। ओके, इसकी सेटिंग भी होगी। वैसे पीछे कितना जाएगा? और यार मैं इसके साथ करूँ FX स्टाइल, इसके साथ ब्रेक्स हम करेंगे पीछे। ओके, इसको होवर हम पीछे ले जाएंगे। जितना इजी पीछे जाएगा ना, ये सिस्टम ब्रेक हम अंदर शिफ्ट कर देंगे। ठीक है। तो ये पीछे चला जाएगा तो इंटेक मैनिफोल्ड भी हमारा इजी लग जाएगा, और जो माउंट का साइज है ना वो हम फ्रेम के ऊपर ले आएंगे। ठीक है। जब वो फ्रेम के ऊपर आ जाएगा तो बिल्कुल इजी हो जाएगा दोनों साइड। और लाल जी मैं फ्रंट वैसे इसके हेड से क्या करना है? इसके तो आते भी नहीं है। नहीं, कस्टम बनाएंगे इंशाल्लाह, खूबसूरत करके कस्टम बनाएंगे, और 4-1 वाले हेडर बनाएंगे इसके, या 4-1 बनाएंगे, जो उसको बेहतर लगेगा वो हम बनाएंगे इंशाल्लाह SS में ओरिजिनल। वैसे आप क्या कहते हैं कौन से होने चाहिए? यार इसमें कौन से 4-1 है? हाँ 4-1 है। 4-1 बनाएंगे। ठीक है। वो रेड्यूसर मेन लेके ना, बड़ा कपलर इसका 4 वाला, वो नया भी मिल जाता है, वो लेके खुद बनाएंगे इंशाल्लाह, हर चीज़ ओके होगी। तो उसके हिसाब से लेंथ के हिसाब से इसको बना लेंगे। 304 SS में पाइप मंगवाएंगे। यार वो पाइप तेरे पास पड़ा है जी यार, मेरा वो तो ओ बड़ी देर से पड़ा था, मसला भला किया है। ओ 20 फुट का लंबा पाइप है, लाते हुए समझ नहीं आती लेके कैसे आना है। हाँ जी, उसके ग्राइंडर में वो FS के जमाने का पड़ा था मेरे पास। तो बस कर देना यार, हमारी लेंथ खत्म हो गई, मुझे चाहिए। और मजे की बात बताऊं, वो अम्मा जी ने ना इस तरह करके रखा हुआ था। ये 7 वाला घर था, ये हमारा घर था। हवा चलिए 60 वालों के पूरे घर पे चढ़ीठ पड़ गई है। अजीब पता लगे साथ में भाग ले जाए मेरा पाइप। नहीं, वो पूरा अब सारा पाइप मेरा है। हाँ सारा आपका है। हाँ, अब एक काम करूंगा, मैं ग्राइंडर चलाना सिखाता हूँ, तो वो काट। और यहाँ पे क्या हो गया भाई? लेला ठुड मारी जा रहा है। ये वसी हो क्या हो गया? साबर भाई एक छोटी हो जाए, इसको हो जाए ये चीज भाग जा रहा है। किधर जा रहा है? मारना चाहिए। डेंजरस लेला, इसी कटिंग करा दी प्यारे भाई। चेक कर इसका सारा सामान, पानो फाड़ के रखो, ठोडा ना मार रहे, पहले पकड़ इसको सही तरह। वाह, चेक कर ब्लूटूथ कान चेक करो ये। हाँ जी, ले ले। हूं तो सोना हो गया, पूरा ही गोल्डन बॉय। वाह, चल। और ना अब डेंजरस होता है, इसको छोड़ो ना, डेंजरस हो जाता है। इससे जितना दूर है उतना बेहतर है। इसे ले लेगा कोई एतबार नहीं, बाकी सारे ठीक है, ये डेंजरस ले ला। वसी भाई क्या हुआ आपको? वसी भाई क्या हुआ? इसको छोटे पाड़ के, इसे 2 हफ्ते उठना नहीं है। लो गया, अब बसी गया, अब तो बसी गया, कोई माफी नहीं अब तो। इसका गला बंद हो गया, सांस बंद हो रहा है। क्या बोल रहा है वैसे? गिर गिराना जाए नीचे, बकरी जंपी मार जा रहा है। हाँ जी, हुन प्यारा बच्चा बन गया चल कुछ नहीं ये। है।
लाला जी K24 कल्टस का तो आपने बता दिया, कल से काम की शुरुआत हो जाएगी। लेकिन एक बात आपने कल रात एक बंदे को कही थी, इस गाड़ी का जो ओनर था उसको कही थी कि कोई सामान दे के आना है, वो काम हो गया कि नहीं? कद्दू हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। ये जो ना जवान आया हाँ जी। 3 बजे है। वाह यार मैं ना सर कद्दू के सिर वाला। थोड़ा सा लेट उठा था तो अच्छा मैं ना जी। भागा हूँ वर्कशॉप की तरफ। मैं वर्कशॉप पहुंचा, मैंने टाइम नहीं देखा था। मैंने यहाँ आके लाल जी से सलाम किया, लाल जी ने टाइम बताया 3 ये बजे। हो सकता है एक बंदा सो के उठे, हाँ। उसे पता ही ना हो कि मैं किस टाइम उठ रहा हूँ। ऊबर कराइए, क्रीम कराइए, तब भी टाइम नजर नहीं आया। सुबह उठ के इंस्टाग्राम देखा तब भी टाइम नजर नहीं आया। एक दूसरे को सेंड किए हैं, हाँ, उसको नहीं पता, तब टाइम नहीं यहाँ देखा। आके लाला जी ने बताया शाम वाह। को कि भाई 3 बज रहे हैं। कैसे रहा मोबाइल के अंदर घड़ी नहीं, सिर्फ खान के अंदर ही घंटा घर बना हुआ है। हाँ, तू एक काम कर, मुझे बता दे कर, मैं सुबह आके ना दरवाजा खटखटा के उठा दूंगा। भाई इतना टाइम हो गया, मैं जा रहा हूँ। सुबह के 9 बज गए हैं। 9 बज गया, मैं घर जा रहा हूँ या वर्कशॉप पे जा रहा हूँ। तो खौफे खुदा करो, आते तुम्हारा साथ दिन मैंने नहीं है। सामान देखा है, सामान मैंने पकड़ा आसिम के साथ, सामान उसको दे के उसने कहा जी 2 घंटे बाद आपको सामान मिल जाएगा। 2 घंटे बाद उसे फ़ोन किया, उसने कहा यार 2 घंटे बाद नहीं आपको मिलेगा, अब कल दोपहर 12 बजे। अब कल उससे सामान हमने लेके आया, मेरे से ओके बाय कर दिया। अभी देखे किस टाइम आया? कितने बजे दे के आया वैसे? मैंने ख्याल को 5 बजे के करीब, जब मैं माशाल्लाह, ये सुबह दे के आता अभी तक काम भी हो जाना था। अब 5 बजे तू देख के आया, 7 बजे वो बंद कर जाता है या 8 बजे बंद कर जाता है। उसने जो दिन का काम पकड़ा 1000 बाद उसने वो क्लियर करके, जाहिर बात है। अब वो उसने बिलाल खान से उसकी वो सामान मंगवाना था, उसको टूल लगना था, फिर तुम्हारे बैरिंग प्रेस होने थे, फिर तुम्हारी यहाँ पे कंप्लीट होनी थी। जब तुम दे के उसको 5 बजे दे के आओगे तो भाई वो कद्दू काम होना है। फिर तुम्हारे गाड़ी तो उसने खड़ी रह रही है। हाँ रमजान में हाजी कहते हैं मैं दुनिया तो परले पासों होके आ गए, हाँ जी। अगला परले पासों होके आ गए, तेरी गाड़ी उत्थे खलोती है। इससे अभी तक रानी के पास नहीं किया गया। मुझे ऐसे लग रहा है कि तेरी गाड़ी की जब ट्राई होनी है उसके साथ ही कल्टस की ट्राई हो जानी है। मुझे क्यों लग रहा है? मुझे बड़ी फील आ रही है, मुझे ये बात अच्छी भी बहुत लगी है वैसे। ये वाला जुल्म ना करें लाल जी, ये मैं वाला बता रहा हूँ, जुल्म तू ना घर करें। बैठा रहा। और कमाल की बात बताऊँ, आज हमने पुली दी के आनी थी। वाह 1 बजे का टाइम, मैं वो दे आया हूँ बगैर कहे, करा दिए को। चल ये हाँ चीज जी, वो मैं दे आया बनने के लिए। कल पुली भी तुम्हारी आ जाएगी। पुली भी हमारी एल्युमिनियम वाली जो बनने के लिए दी थी वो बन के आ जाएगी कल। अब तो इसको ये भी नहीं कह सकते कि सजा देनी है, पहले ही लेले से ठुड खा के आ गया। नहीं, लेले से टूट नहीं खाया वो, उसने खाया। क्या हुआ था वैसे? जी उसने मुझे बड़ा उसने मारा। बैठ के कहता है, बोलता भी है क्या कहती है आई लव यू। नहीं, मुझे लग रहा था आज उसने ना मेरा फ्यूचर खत्म कर देना है। अच्छा, वो बड़ी जोर से मारा था। भाई हमने रखा इसको इसलिए क्योंकि मोटर से चालू इस वजह से ही है। हाँ जी। ये भी इसलिए करना। अब हम मुझे कोई तंग करता है ना, उसको मैं कहता हूँ उसको पकड़ लो, ले मैंने छोड़ देना, क्योंकि बेचारे के पास 2-2.5 महीने हाँ इंजॉय से मैंने कटिंग कराई है फ्रेश, हाँ जी ताकि ठुड फ्रेश मारे। हाँ जी। बस तू आज गया बच, जो कल हो गया तू लेट, तो बेटा हमने ये खोल देना। ठीक है। और इसको बाहर जाके ना, दोनों को एक कमरे में बंद कर देना है। नहीं, एक और काम करेंगे। क्या? इसके हाथ बांध देंगे हाँ। और एक टांग बांध देंगे। ओए अगर तू भाग गया बच गया, तेरी किस्मत। मैं कहता लेले ने इसके साथ फुटबॉल खेलनी है फिर। ओए, यकीन कर, तुझे ऐसे ऐसे छिक्के मारेगा तेरा फुटबॉल ग्राउंड से बाहर जाएगा। ये ग्राउंड वाले बच्चे भी आगे तुझे जी मसला देखेंगे। कोई नहीं है, वो मेरे से छोटा है लेकिन ना वो मारता गलती जगह पे, वहाँ से मुझे बड़ा डर लगता है। देख अल्लाह पाक का एक निज़ाम है, वो इसलिए तेरे पास सेफ्टी है। तू मुंह से भी बोल सकता है, गालियां भी दे सकता है, चपेड़ भी मार सकता वो सिर्फ ठोडी मार देता है, वो है। सिर्फ ठोडी मार सकता है। उसे हर टाइम इसलिए सिर्फ उसको गुस्सा ही पावर चढ़ा होता है, कभी प्यार भी होता है भाई इंसान ये को। बात को हम जो चारा डालते हैं ना, अब मैं मुझे 2 घंटे खड़ा मुझे कुछ नहीं कहेगा, वो इसलिए हम इसको खाना भी डालते हैं, प्यार भी करते हैं। तुम दिन में एक आधी मुलाकात तुम्हारी होती हाँ। है, तू भी रोज मिला कर, तुझे भी झूठ नहीं मारेगा। मैं रोज उसके पास मगर आज तेरी इसने मैत्रा निकाल हाँ जी, सांस चढ़ा हुआ था जैसे मारने वाला हो। कौन आया चेक करो। वो आ मिस्टर मियानमान उफ गैंडा जी, ये क्या करें जी, फ्रेश बच्चा जिम से आया हमारा। कर दी है वो बकरे ने, छोटे ने इसकी तारे खा लेनी। और नहीं आके कहेगा मैं तो गाड़ी पे आया हूँ, स्वैग दिखाएगा। ये कराची वाले नहीं कहते, बाइक को गाड़ी कहते हैं, अच्छा मोटरसाइकिल को गाड़ी कहते हैं। हाँ Nice। बाइक कराची वाले से पूछो, गाड़ी को क्या ट्रक कमेंट कहते सेक्शन में बताएंगे। अगर कराची वाले कोई फॉलोवर है कहेंगे बाइक को क्या कहते हैं। आके चौड़ा हो जाएगा, मैं तो गाड़ी पे आया हूँ, पेट्रोल की मुझे मेरे पास टेंशन ही कोई नहीं। भैया वेल्डर वो आया, उसने भाई ऐसे मिठाई का डब्बा खोला, कहता भाई मिठाई खाओ। मैंने मिठाई खा, मैं कहा भाई किससे खुशी की है? कहता गाड़ी ली है। हाँ। मैं बड़ा खुश हूँ, मैं कहा भैया आया गाड़ी लेके, हेलो लड़के कैसा? वाह अच्छा मैं बड़ा खुश, मैं कहा भाई भैया ने गाड़ी ले ली, वेल्डर ने गाड़ी ले ली। मैं कहा यार कौन सी तेरी कमेटी निकली है? 12 है तो बाइक खड़ी हुई, उसमें झालरें लटकी थी। कहता ये गाड़ी तो है। कहता नहीं जी हम कराची वालों पर, मुझे बाद में 2-3 बंदों से मैंने पूछा, वो भी यही कह रहे हैं बाइक को ने गाड़ी कहते हैं। तो लाल जी बाइक को गाड़ी कहते हैं तो गाड़ी को ट्रक कहते हैं जी। नहीं वो फिर कमेंट सेक्शन में भाई वो बताएंगे हमें कराची वाले। और वैसे बाकी छोड़ो, और जब मैं गया नहीं हुआ था, ये वसी ना मोटे के साथ वीडियो बना रहा था, कह रहा था कि रिबॉन मेरी खुली हुई है आजकल ना, मैं डल सोल चला रहा हूँ। ये कौन सी डल सोल है? कौन सी? डल सोल चला रहा हूँ आजकल। ये तो 1 to 5 पे आया अभी, आजकल थोड़ा सा हिला हुआ बेचारा ना, जब से पेट्रोल महंगा होया है, ट्रेन महंगा होया है। पेट्रोल महंगा हुआ तो ये डेल्सो समझ के बाइक चला रहा अच्छा जी, है, ये गाड़ी चला रहा है। गाड़ी चला रहा है। दिन नंबर 2 एक बार फिर तो टीम फुट की तरफों थोड़ी खिदमत हाजिर ने, और अभी हम मौजूद हैं इन बाजी की HRV 16 की एवरेज एंड चिल
IEC फॉर यू। और आज हम एक बार फिर से प्रवास कर रहे हैं टुवर्ड्स खान क्रू लाजिमा फ्रेंड कोल बड़े साहब के काम शाम करवाने। हम पहुंच चुके हैं खान क्रू पे लाजिमा फ्रेंड कोल और यहाँ पे आते साथ ही हमने बड़े साहब के काम शाम का आगाज कर दिया है। अभी हम गाड़ी का ब्रेक सर्वा खोल रहे हैं, इसकी तमाम ब्रेक लाइंस खोल रहे हैं, गाड़ी का स्पाइडरमैन उतार रहे हैं ताकि हम अपनी गाड़ी के इंजन को थोड़ा सा पीछे कर सकें, क्योंकि अभी हमारा इंजन ब्रेक सर्वे के बहुत नेड़े नेड़े है। एक बार ब्रेक सर्वा खुल जाए, इंजन हम करें थोड़ा सा पीछे, उसके बाद बट साहब दी डेंटर इंजन की फाइनल पोजीशन के लिहाज से गाड़ी के फ्रेम की सेटिंग मैटिंग करेंगे। गाड़ी के फायरवॉल पे जितना भी सामान लगा हुआ था सारा का सारा हमने उतार के रख दिया है। पेट्रोल के पाइप भी ऊपर की साइड से काट दिए हैं, साथ में स्पाइडरमैन भी उतार दिया है, ब्रेक सर्वा भी उतार दिया और बाकी ब्रेक लाइंस भी। अब गाड़ी का बोनट ऊपर आके चेक करते हैं कि इंजन क्लियरेंस का क्या हिसाब किताब है। लो उस्ताद जी, बोनट हमने फिट कर दिया है। आप लोग देख सकते हैं बोनट हमारा प्रॉपर तरीके से बंद हुआ है, पिछली साइड से भी और अगली साइड से भी। और नहायत खुशी के साथ आप तमाम लोगों को बताना चाहूंगा कि हमारी गाड़ी के इंजन और बोनट के बीच में चंगी बली क्लियरेंस है। हमें गाड़ी का बोनट काटने छाड़ने की या कोई और पंगा छंगा लेने की कोई जरूरत नहीं। बाहर से देखने में हमारी गाड़ी छोटे साहब की तरह फुल स्लीपर लगेगी। बाहर से देख के कोई बंदा बता भी नहीं सकेगा कि इसके अंदर सादा कार्बोरेटर इंजन है या फिर K24। हमने अपनी गाड़ी का स्टॉक इनटेक मैनिफोल्ड उतार के उसकी जगह स्कंक 2 प्रो सीरीज का इनटेक मैनिफोल्ड फिट कर दिया है। और आप लोग देख सकते हैं कि मैनिफोल्ड फिट होने के बाद हमारी गाड़ी का इंजन पहले की निस्बत काफी सोना लग रहा है। मैनिफोल्ड और गाड़ी की फ्रंट पट्टी के बीच में क्लियरेंस काफी कम है, तो हम गाड़ी की फ्रंट पट्टी के ऊपर 2 अदद कट लगा के इसको नीचे की साइड से बेंड कर देंगे। उसके बाद हमारे इनटेक मैनिफोल्ड और गाड़ी की फ्रंट पट्टी के बीच में वादू आया होगा। इनटेक मैनिफोल्ड फिट करने के साथ साथ हमने गाड़ी का इंजन पहले की निस्बत 2 इंच पीछे कर दिया है। अब गाड़ी के फ्रेम और गियर के बीच में 2 उंगलियों को वाया है। पीछे की साइड पे हमने इस वजह से गैप थोड़ा ज्यादा छोड़ा है, क्योंकि इस पहाड़ी के बीच में गाड़ी की कंघी भी फिट होनी है। बाकी अभी एक दफा लाजिमा फ्रेंड जिम से वापस आ जाएं, फिर उनसे पूछते हैं कि आगे क्या हिसाब किताब है। यहाँ पे लाजिमा फ्रेंड जिम से वापस आ चुके हैं। लाजी देख के बताएं कि आगे क्या हिसाब किताब है। क्या लग रहा है तुम्हें? फुल टैट क्या सही ना? बाहर जानिए, कमीज रहने दो। अच्छा, अब जानी मैं आ गया जिम से फ्री होके। बट साहब ने सारी पमाइशें कर ली हैं। पमाइशें करने के बाद उसने अंदाजा लगा लिया कहाँ से कितना फ्रेम हमने बेंड करना है। ठीक है। बेंड मतलब काटा पीटी नहीं करनी हमने, सिर्फ उसको रोल करना है। रोल मतलब जिस तरह ये पट्टी है ना, हाँ जी, ऐसे कहते हैं ये होगी रोल, ऐसे। ठीक है, ठीक है, जैसे ये पट्टी और रहने दो जैम पट्टी है, वाली नहीं है यार। ठाका ठाकी से बचा रहा हूँ, ठोका ठाकी से ऐसे कर रहा हूँ। ये ले, यहाँ से नहीं ना करनी, मसला ये वहाँ से करनी है। हाँ, यहाँ ऐसे करके ये चीज, ये ले आगे कर दूँ इसको। नहीं बस रहने दो, इधर रहने दो, गाड़ी एक्सटेंड नहीं करनी हमने। जानू भाई बाइट लगा, मजा आ रहा है। अच्छा जी। अच्छा जानी, अब ये फ्रेम हमने बट साहब ने सारी पमाइशें कर ली है। देख रहे हैं लकीर? हाँ जी, ये लकीर उसने लगा ली है। वो कहते हैं लकीर के फकीर, हाँ जी, वो वाला सीन है। ओके। बट साहब को यहाँ निशान लगा दिए। सुबह उन्होंने आके इसकी इंजन हमने बाहर निकाल देना है। ठीक है। सुबह इसकी एक दफ़ा कंघी लगानी है। ओके। कंघी लगा के हमने देखना है कि कंघी और इंजन में गैप कितना है। ओके। वो करने के बाद इसकी हमने एक दफ़ा एक्सलो की लेंथ चेक करनी है कि कुछ आगे पीछे तो नहीं है। उसके बाद हमने इसका ब्रेक सर्वो हमने डिलीट कर देना, वैसे हमने अंदर ले जाना है इसको। ठीक है। यहाँ से हमने इंजन करना, इसका सीधा हल्का सा भी फर्क है। ठीक है। तो हम क्लियर तब करेंगे क्योंकि यहाँ से इंजन अड़ रहा है, इंजन सीधा नहीं हो रहा हमारा। ये सुबह स्टार्ट इधर भी निशान लगा लिए। हाँ, इधर भी लगा नजर आ रहा है निशान। हाँ जी। यहाँ से इतना हमने हल्का हल्का बेंड करना है। इंजन करना है हमने फ्री। ठीक है। इंजन फ्री करने के बाद हम इसको बिल्कुल सीधा करके बैलेंस करके पमाइशें करेंगे। पमाइशें करने के बाद इसके सारे माउंट्स की पट्टियाँ काटेंगे हम। ठीक है। नहीं, बल्कि पट्टियाँ नहीं, कल कटेंगी। कल स्टार्ट एंटर करेगा काम, ये हम मंडे को करेंगे। हाँ, मंडे ट्यूसडे को हम करेंगे। ठीक है। फिर हम उसका दोबारा इंजन डालेंगे और इसकी सारी फिटिंग दोबारा बनाएंगे। इंजन जब बिल्कुल इसमें, क्योंकि बिल्कुल इंजन फंसा हुआ है, ये हाँ, वो साइड का भी देख, यहाँ से ओके है, यहाँ पे थोड़ा वाया है लेकिन वहाँ से बिल्कुल फंसा हुआ है। अब हमने वाला बोर्ड साल लग रहा है। हाँ जी, अब इंजन हमने तकरीबन इंची फ्री करना है। ठीक है। इंची इधर से, इंची उधर से, इंची वहाँ से, ताकि कोई माउंट लूज हो या ब्रैकेट लूज हो, उसमें चाल हो, ताकि इंजन उधर करना हो तो हमें जिस तरह एफएक्स के अंदर हमने चाल बनाई थी पट्टियों में, क्योंकि ये ऑल्ट्रेशन वाली गाड़ी है। अगर इंजन इधर उधर भी करना पड़े तो पट्टियों के अंदर चाल हो, इंजन इधर भी हो सकता है उधर भी हो सकता है। इंच जो चाल है वो हमने रखनी है आधी इंच। ठीक है। आधी इंच चाल उधर भी हो सकती है इधर, क्योंकि गोडे में अक्सर फर्क आ जाता है। वो गोडे अगर 19-20 कोई फर्क होगा तो इसको हम इधर उधर कर सकेंगे। और बाकी बात रहेगी फिटिंग की, वो ब्रैकेट वगैरह तभी करेंगे जब स्टार्ट डेंटर जिसकी फ्रेमों की सेटिंग कर देगा। दूसरा, अब हम इस पे थोड़ा सा कंफ्यूज हुए हैं कि इसकी फ्रंट गार्ड खत्म करें या ना करें, मगर स्टार्ट डेंटर ने कहा नहीं खत्म करनी। मेरा प्रोग्राम था इसको काट के इसको वापस रोल पाइप लगा के, इसमें ईके वगैरह में आता है, उस पर ट्रैक्शन बार का भी सिस्टम लगा देंगे और फ्रंट माउंट भी लग जाएगा। मगर स्टार्ट डेंटर कह रहा है इसको भी रहने देना है और इसके अंदर ही हमने ऐसी फिटिंग बनानी है, हमारा माउंट भी उसके ऊपर लग जाए और जो हमारा ब्रैकेट है माउंट का वो भी इसके ऊपर फिट हो जाएगा और ट्रैक्शन बार भी हमारा उसी के ऊपर सेट हो जाएगा। ठीक है। वो स्टार्ट डेंटर ने ये कहा कि हमारा 1 तीर से 2 शिकार वाला काम उन्होंने करना है। उसके बाद जब ये फारिग हो जाएगा उसके बाद हमने इंजन बाहर निकाल देना है। ठीक है। उसको पेंट पे लगा देना खूबसूरत करके। हाँ जी। बाकी हमारा जो ब्रेक का सिस्टम है और क्लच का सिस्टम है, जिस हमने एफएक्स के अंदर किया, हमने वो इस काम के दौरान मंगवाना है, क्योंकि लास्ट टाइम तुम्हारा तुक्का लग गया। और ना भाई, इस बार भी हमने पीछे जाके चीजें लबनी है भाई। पीछे, इधर पीछे
अब मुझे एक समझ नहीं आ रही बात, चीजें आप मुझे बता रहे हो, दुख यहाँ पे क्यों हो रहा है? ये देखें, ये चेहरे को क्या है, मुरझाया मुरझाया क्यों लग रहा है? ये क्या हो रहा है? उसी मेरा लीला तू याद कर रहा है। हाँ जी, चल चला जा। कल उसने ये बड़ा मारा है। क्यों? थोड़े नहीं मारे कर इसको, मिल के आते हैं। जा मिल के आ, जा मिल के आ, तुझे याद कर रहा है। चल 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 चल, आते सारे ठुट मारने आ गया इसको। तो जब से आपने गंजा किया तो गुस्सा करता है। हाँ जी, हमारे बच्चे कुछ नहीं कहते। लाज का ठुट तो मरवाओ जरा। ये कैसा प्यार होता है? ये डरने लायता है, कुछ भी नहीं कहता, ये अच्छा बच्चा है। कुछ नहीं कर रहे ये मेरे बच्चा ना अनु मार दे, कर रहे ऐसी ये तंग कर रही थी। चल जपी डाल, जपी डाल। मैं बताता हूँ। क्या कुछ मैं डर रहा है कि कुछ ने खा जाना ना भाई, बच्चे इसके टेंट कराई आज ही चेक कर माशाल्लाह। पूरी फौजी कटिंग कराई है पूरी मैं करूं मोटी मशीन लगाई। अच्छा जी, हाँ जी, ये ब्लूटूथ भी लाया की गला करना है इधर मैंने सुना। देखें प्यारे भाई, आपने दुखी नहीं होना, कल्टस के साथ साथ आप ही गाड़ी का भी काम होगा, हम दोनों मिलके कामयाबी की राह की तरफ सफर करेंगे। वो अलग बात है, मैं हमेशा आपसे आगे होऊंगा, ऐसा ही है ना? भाई भाई सबर सबर, चलो गाड़ी को कपड़ा मार, गाड़ी गंदी गाड़ी का मैं काम नहीं करता। चल भाई जा टाकी मार। इस वाह, काम भी ऐसे ही करेंगे 2 हफ्ते बाद ही आते हैं। जिस तरह कर रहा है वैसे ही करना। ऐसे नहीं, चाट के साफ कर, अब चाट के साफ कर। ऐसे ऐसे करके हम भी ऐसे ही काम करेंगे। एक से काम करेंगे। ऐसे उजार उठाएंगे। हाँ जी, ये चीज। अच्छा लाल जी बताएं जी, आज हमने क्या काम करना है इसकी गाड़ी का? यार एक तो ये दोनों चवल हैं, ये और आसिम। बेशक, इनको मैंने कल कहा था कि यार ये झरियाँ ले जाना, इसमें आउटर लगा के हब के अंदर बिठा के देख लेना। ठीक है। मिलीमीटर करके पैमाइशें करके इनको समझाया, मगर ये ऐसे बस रहने रहने, समझ गया ना। जज्बात पे काबू कर, मैं समझ गया हूँ। अब देख गलती इन्होंने क्या की, इनको क्या मैंने की? ऑर्डर दिया ये वाला। ठीक है, मैंने कहा यार ये जाके ना चेक करवा लेना इसके अंदर पूरा पूरा फिट करके। ओके। बैठ तो गया, हाँ जी। फॉल्ट कहाँ आ रहा है? फॉल्ट आ रहा है मेरे ख्याल में यहाँ पे, इसको अंदर करेंगे तो ये जाके इसके साथ टच कर जाएगा। हाँ जी, इनको चाहिए था कि पहले बैरिंग देखते, उसकी चरियाँ देखते, फिर हिसाब से इन्हें आउटर सेट करवाना था। चलो ये गलतियाँ बच्चे हैं, हमने फिर बर्दाश्त भी तो करना है। फिर ये आउटर हमने कर दिया फारिग। ओके, आउटर हम लगाएंगे ये वाला। ये कौन सी गाड़ी का भाई? ओके, ये है सिर्फ 60,000 रुपए का एक्सल। ओके, बस के लिए 2 हो गए, 1 20 के। ये चेक कर, ब्रांड न्यू ब्रांड से न्यू है। अब ये देख चेक कर, ये ऐसे हमने लगाना है इसके अंदर ऐसे पूरा तिलक के गया है भाई, ऐसे कड़ेच करके। अब ये चेक कर, इसकी फिटिंग पूरी बैठ गई है, चेक ऐसा ही है। आवाज उसमें कोई नहीं है, बेरिंग शेरिंग चेंज करवाए हैं आपके? जी भाई फ्रेश। अगले ने कितने पैसे खर्चे हैं? 10,000 के 2 बेरिंग वाह, इकट्ठे कभी देखें 10,000? जापानी से। अच्छा, वेरी जापानी 10,000 थे। नहीं बेरिंग कता अभी भाई उन्होंने एक्सेल भी सारा कुछ चेक कर लिया। ठीक है। हमें पता चल गया आउटर हमने कौन सा लगाना है, वो भी हमें पता चल गया। अब हम क्या करेंगे, अब इसके सस्पेंशन करेंगे फिट, ओके इसको खड़ी करेंगे टायरों पे। ओके, कल हम यहाँ से इसको निकाल रहे हैं बाहर। बाहर भेज देंगे फिर 9 फिंगर चाचा के पास। ये वहीं लेके जाएगा गाड़ी, वहीं हम ले जाए वापस बेटा। अब इसको वापस फिट करते हैं मैक्स, ये अब हम कंप्लीट करते हैं। कंप्लीट करने के बाद इसको गाड़ी में लगा के टायरों पे उतार के नीचे। ड्रीम कौन से लगाने हैं भाई? T37 है भाई। नहीं वो आपने मुझे बताए हुए हैं। अच्छा, कौन से है? ओए कौन से हाल है? मैं तेरे साथ हूँ। वही वाले लगाने। वही वाले भाई। कल्टस कहाँ खड़ी है? ईंटों पे। एमी ईंटों पे खड़ी हुई है, पीछे टायर में खड़ी हुई है। हाँ, तो अगले 2 टायर की तरह घर पड़े हुए हैं। 2 फिट है ये। हाँ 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 कैंसल हाँ। कैंसल। अब पुत्र तू सपनियां लगा, नहीं, अभी उठा उठा के फिरेगा गाड़ी। ऐसे ही है, खोता बन जाएगा। खोता स्टाइल। अब ये काम करते हैं, हबे लगाते हैं। हबे लगाने के बाद इसको कंप्लीट करते हैं और गाड़ी को ड्रॉप करते हैं। फिर आपको बताते हैं हमें क्या क्या बाकी काम बाद में करना है। ओके, लो उस्ताद जी, टोटोरेल की दोनों साइडों की हबें फिट हो चुकी हैं खूबसूरत करके। अब हमने इसका ब्रेक कैलिपर फिट करना है, उसके बाद हबों के लिहाज से हमारा सारा काम मुकम्मल हो जाएगा। एक्सेल्स के इनर और आउटर हमने लब ली हैं, अब सिर्फ बीच का रॉड बनना है और काम हमारा फुल टाइम यस मैच और जेंगो मैंगो हो जाएगा। और नाजरीन, इसके साथ ही हमारी आज की वीडियो का इख्तिताम होता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।